Left-hander Joshi looks elegant when he plays his strokes. A bit of movement near the side screen. The umpire signaling towards the security personnel to ensure that the people move away. The screen is on, the carbon spot advertisement. And Sudhir Babu. बेहतरीन फील्डिंग और ऐसी ही फील्डिंग तेलुगु वॉरियर्स ने कर दिखाई थी एंड केएलआर आर ट्राइंग टू एमुलेट देम. बहुत जरूरी हिस्सा है 2020 क्रिकेट का फील्डिंग. अगर आप 4 रन 6 रन रोकते हैं तो बहुत प्रेशर बन जाता है बल्लेबाजी टीम पर. सुधीर बाबू जस्ट लाइक शबीर आलूवालिया इन द मुंबई हीरोज इनिंग्स प्लेइंग विदाउट एन हेलमेट. But will he be able to play the innings what Shabir played for Mumbai Heroes? Time will tell. Started off with a boundary and has got good technique. Appeal, लेकिन कोई ऐसा खतरा नहीं. बहुत जरूरी है बल्लेबाज के लिए कि स्ट्राइक रोटेट होती रहे, क्योंकि अगर स्ट्राइक रोटेट नहीं होगी, रन्स नहीं आएंगे तो प्रेशर भी बनता जाएगा और आपको बड़े शॉट खेलने पड़ेंगे. और ये तेलुगु वॉरियर का खेमा इसी उम्मीद में कि इस टोटल को जल्द से जल्द चेस किया जाए. सुधीर बाबू नॉट डिसअपॉइंटिंग हिज फैंस, गेटिंग द ऑल इंपॉर्टेंट बाउंड्री इन दिस ओवर व्हिच वाज ऑलमोस्ट ड्राई. And just one run had come from the first 4 deliveries and a 4 bringing the cheer back in the Telugu camp. बेहतरीन शॉट, बहुत ताकत से खेलते हैं. अपना गैप देखा और वहां पे 4 रन के लिए खेल दिया. बाबू का क्रीज पर खड़ना बहुत ही जरूरी. अगर ये 10-12 ओवर बल्लेबाजी कर लेते हैं तो बहुत प्रेशर आ जाएगा केरला पर. Boost is the secret of Sudhir Babu's energy, the secret of my energy. So whoever presents an energetic posture, which Sudhir Babu is doing, knows fully well, seems to be quite committed, determined to make a match of it. 19 for 1, 15 of just 11. जोर से घुमाया लेकिन कोई रन नहीं. 19 for 1. जोशी ऑन 3, बाबू ऑन 15, जस्ट 1 एक्स्ट्रा. सो द केरला स्ट्राइकर्स टीम हैव मेंटेन द लाइन इन लेंथ बट नॉट दिस टाइम. स्टार्टिंग ऑफ विद अ वाइड से बहुत बचना होगा यहां पर केरला, जिन्होंने अच्छी शुरुआत की है. ठीक ठाक बोलिंग हो रही है यहां पर. लाइन एंड लेंथ को बरकरार रखना होगा. स्टंप टू स्टंप बोलिंग करनी होगी. अच्छी फील्डिंग भी हो रही है यहाँ पर और ये प्रेशर लग रहा है थोड़ा बहुत तेलुगु पर आ रहा है यहाँ पर. और 1 रन, 2 रन की कोशिश लेकिन संभलना होगा. केरला की फील्डिंग बहुत ही अच्छी रही है शंकर. और इस मैच में पिछले मैच की अगर हम बात करते हैं, फील्डिंग स्टैंडर्ड बहुत बेटर हुआ है. Both the teams are experienced in the Celebrity Cricket League and over a period of time they have improved the fielding standards. At the same time, but there was a possibility of a second if they had taken the first one faster. This time on the offside, the Kerala strikers are undoing the good work what they started by picking up a wicket in the first over. Always who hits the board, a batsman will win cash prize of ₹25,000. The board just, there it is. Will it hit the board? ₹25,000. And he looks like the adjudicators will take a call in favor of the batsman for ₹25,000. What a timing. And of course, he must have heard us, sir, Ritinda.
शायद उन्होंने आपकी आवाज सुन ली है। अब ये टाइमिंग थी या एचता ये तो पता नहीं, लेकिन डेफिनेटली 25,000 का मामला है। Sudhir Babu, if you tell him in his ears that you have just won 25,000, maybe he will try it again. And who knows? Because the Kerala strikers, somewhere down the line, slowly drifting away in this over. White's boundary scoring deliveries, it's not happening for Nair in this over. बेहतरीन शॉट बाबू के द्वारा, 4 रन मिलेंगे। अच्छी बल्लेबाजी तेलुगु वॉरियर्स, 30 पर 1 इस समय। ताबातोड़ बल्लेबाजी कर रहे हैं बाबू यहां पर। जब भी शॉट खेलते हैं बहुत जोर से खेलते हैं, स्ट्रेंथ के साथ खेलते हैं। इट्स बीन अ बिग ओवर, 2 वाइड्स ऑलरेडी, 2 बाउंड्रीज एंड अ सिंगल, सो 11 रन्स ऑलरेडी इन दिस ओवर। नायर फील्स दैट देयर शुड हैव बीन अ फील्डर देयर टू टेक द कैच, but it's only an expression of unhappiness. Straight to the fielder, no run. All in all, Telugu Warriors have started in the right earnest. Barring the dismissal of Prince, they are on course. A couple of overs like this, Kerala strikers will find it difficult. Bilkul aapne theek kaha, wickets ki zarurat Kerala ko is samay, babu achhi ballebazi karte hue. एक रन लेना चाहते थे लेकिन नहीं लिया, एक सही निर्णय। एट द एंड ऑफ ओवर नंबर 4, तेलुगु वॉरियर्स 30 for 1। दिलीप इंगसरकर स्क्रीन पर, पिक्चर ऑफ कॉन्सेंट्रेशन, अपने समय में बेहतरीन बल्लेबाज भारत के, इनका नाम भारत के दिग्गजों के बीच में आता है। और यहाँ पर पार्ले क्राउड पूरा आनंद लेता हुआ, तेलुगु वॉरियर्स की सपोर्ट बेशुमार, एंटरटेनमेंट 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 एट सीसीएल। द तेलुगु कैंप लुकिंग विजिबली प्लीज्ड विद द परफॉर्मेंस सो फार। Babu, 23 of 17, Joshi, 4 of 6. At this stage, Kerala strikers were 23 for 1, so 7 runs ahead, Telugu Warriors,